मेरा एक और सवाल है, जब आपकी सेकंड रैंक से लास्ट रैंक कर दी थी तो स्टेज पे गुस्सा क्यों नहीं आया, घर के अंदर जाके गुस्सा क्यों आया? भाई लेकिन इस टाइम जितना चेहरा देखकर आपका मुझे गुस्सा आ रहा है ना, उतना गुस्सा उस टाइम भी नहीं आया था, सही बताऊं तो। सीरियस क्वेश्चन है, एक ही चीज पूछूंगा, बिल्लो बगे बिलियां दा की करेगी? बिल्लो बगे बिलियां दा की करेगी, एक गाना है ना, क्या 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 कुछ करेगी? नहीं करेगी भाई, क्या करेगी, कुछ नहीं करेगी कुछ तो करेगी। भाई। जब तुमने पैदा होकर जिंदगी में कुछ नहीं करा, मैंने कुछ नहीं किया, तब भी को बिल्ले भैया क्या करेगी?